संशोधित मोटर यान आईन लागू पर जयपुर पुलिस पक्षर कड़ाकड़ी जांच होची। हेलमेट पिंधि नथिबा बेले ड्राइविंग लाइसेंस एवं अन्य कागजपत्र नथिबारु गाड़ी चालकों जरिमाना आदाय करा जाउची। थाना को आसी लोक माने फाइन दे गाड़ी नेउछंती। मदुआ ड्राइवर को धरिबा पई आरंभ होची धरपकड़। 26 नंबर जातीय राजपथ रे चेकिंग बेले किछि मदुआ ड्राइवर धरा पड़िछंती। एथिसह नुआ ट्राफिक नियम बाबद रे पुलिस पक्षरु मध्य लोकंकु सचेतन करा जाउची। दारू वाला। अच्छा, क्या निकला आपका? कुछ नहीं। नहीं, दारू नहीं लिए हैं आप? नहीं लिया, सिर्फ गुटखा लिया हूँ मैं। सरकार जो नियम करते भल करते जोरिमानाटा जो जाउची सेटा कष्ट हो तापर लोक सुधरिवे। लोक भलो हिची हाँ भल बहुत भल।